अस्सलामुअलैकुम, आपको मेरे चैनल ज़नाइशा मुगल पर खुशामदीद। आज हम आपके लिए लाए हैं एक नया प्रोग्राम जो कि सीएम मरियम नवाज साहिबा ने शुरू किया है और ये खासकर किसानों के लिए है। किसानों को फ्री ट्रैक्टर दिए जा रहे हैं और उसका फ़ेज़ 3 का आगाज़ कर दिया गया है और फ़ेज़ 2 का रिज़ल्ट भी आ चुका है। आप अपना चेक कर सकते हैं आपका स्टेटस क्या है। आज मैं आपको बताऊंगी आप अपना स्टेटस कैसे चेक करेंगे और ये भी बताऊंगी कि आप फ़ेज़ 3 में अप्लाई कैसे करेंगे। सबसे पहले मैं आपको एडवर्टाइजमेंट की तरफ लेके जाती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि एडवर्टाइजमेंट में क्या लिखा है और फिर उसके बाद नेक्स्ट आपको अप्लाई करने का प्रोसेस बताऊंगी। अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। चले चलते हैं अपनी एडवर्टाइजमेंट की तरफ। जी, तो यहाँ स्क्रीन पर आप एडवर्टाइजमेंट देख सकते हैं। जी, एडवर्टाइजमेंट में साफ लिखा हुआ आपको नज़र आ रहा है कि महकमा ज़राअत हुकूमत पंजाब की जानिब से काश्तकारों को नया साल मुबारक। सबसे पहले तो उन्होंने आपको नए साल की मुबारकबाद दी है, फिर उसके बाद उन्होंने काश्तकारों के लिए एक ख़ास तोहफे का ऐलान किया है और वो तोहफ़ा क्या है आगे देखते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम फ़ेज़ 3 का आगाज़ कर दिया है। नेक्स्ट देखते हैं इस पे आगे अप्लाई करने का तरीका क्या है। जी, तो 10,000 ग्रीन ट्रैक्टर हैं जो दिए जाएंगे 50 से 65 हॉर्स पावर के लिए। नेक्स्ट देखते हैं इसको आगाज़ इसका किया गया है 6 जनवरी 2026 से और अप्लाई करने की आखिरी तारीख जो है वो 20 जनवरी 2026 है। जी, नेक्स्ट देखते हैं कहाँ अप्लाई करना है। ये देखें, ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करवाने के लिए महकमा ज़राअत की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपने जाना है, वहाँ उसे आपने विज़िट करना है। फिर उसके बाद है इस लिंक पे जो यहाँ जो लिंक दिया हुआ है, जैसे ही आप इस लिंक को ब्राउज़र करेंगे तो आपके पास एक वेबसाइट ओपन होके आएगी। मैं आपको तफसील से अप्लाई करने का तरीका भी बताऊँगी इसे ओपन करके। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट उनकी हेल्पलाइन है। अगर आपको कोई मसला आ रहा है अप्लाई करने में, कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं आप, तो आप इस हेल्पलाइन पे कॉल करके सुबह 8 बजे से रात 8 बजे तक अपनी कंप्लेन दर्ज करवा सकते हैं। चले अब चलते हैं अपने ब्राउज़र पर और इससे ओपन करके देखते हैं और चेक करते हैं कि इस पे कैसे अप्लाई करना है। जी, हम आ गए हैं अपने ब्राउज़र में। ब्राउज़र में आने के बाद अब मैं आपको बताऊंगी कि आपने कैसे चेक करना है। सबसे पहले आपने एग्रीकल्चर पंजाब की वेबसाइट खोल लेनी है जो कि सीएम पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम है। यहाँ लिखेंगे ट्रैक्टर स्कीम के बारे में, फिर उसके बाद नेक्स्ट आपके पास ये वेबसाइट आएगी। सेकंड वाली वेबसाइट पे आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके पास वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इस वेबसाइट पे स्क्रॉल करके जैसे ही हम नीचे आएंगे, ये देखें यहाँ ये एडवर्टाइजमेंट शो हो रही है। आप यहाँ से एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं, आप इसे देख भी सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। और भी बहुत सारी एडवर्टाइजमेंट शो हो रही हैं, आप इन्हें भी पढ़ सकते हैं। ये डिस्ट्रिक्ट वाइज हैं, इन्हें रीड करके आप देख सकते हैं। जैसा आपकी डिस्ट्रिक्ट के मुताबिक होगा वैसा आप इसमें कर सकते हैं अप्लाई। फिर उसके बाद नेक्स्ट इसका अप्लाई करने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ। आपने नेक्स्ट आना है अपने ब्राउज़र में आने के बाद आपने यहाँ लिखना है gtspunjab.gov.pk। जैसे ही आप ये लिखेंगे आपके पास वेबसाइट ओपन हो जाएगी। सबसे पहली वेबसाइट आएगी, इसे आपने ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ आपके पास ओपन हो गया। यहाँ देखें ये लिखा हुआ आ रहा है एप्लीकेशन रिक्वेस्ट फॉर्म। एप्लीकेशन रिक्वेस्ट फॉर्म पे कैसे आपने अप्लाई करना है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपने यहाँ CNIC एंटर करना है अपना, फिर उसके बाद आपने अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है। फ़ोन नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे आपने अपना ट्रैक्टर का ब्रांड सेलेक्ट करना है कि आपको कौन सा ब्रांड का ट्रैक्टर चाहिए। यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ बहुत सारे ब्रांड लिखे हुए हैं। आपको जो ब्रांड चाहिए आप उस ब्रांड को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप किसी ब्रांड को सिलेक्ट करेंगे, जैसे मैं इसको सिलेक्ट करती हूँ, इसे सिलेक्ट करने के बाद आपने ट्रैक्टर का मॉडल सेलेक्ट करना है। ये यहाँ पे लिखा हुआ है, इसे यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके पास मॉडल शो हो जाएंगे। जिस भी मॉडल को आप चाहते हैं उस मॉडल पे आप क्लिक करेंगे। उसे सिलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ टर्म एंड कंडीशन पर एग्री करना है। नीचे आने के बाद आपने यहाँ पर कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपने सिंपली सबमिट कर देना है। सबमिट करने से आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। फिर उसके बाद कुछ वक्त लगेगा इसे प्रोसेस होने में। जैसे ही प्रोसेस होगा वैसे ही आपका रिजल्ट आएगा और इसी वेबसाइट के ऊपर आपको बता दिया जाएगा कि आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हुई है या नहीं हुई है, रिजेक्ट हो गई है। अब जो फ़ेज़ 2 वाले थे जिन्होंने अप्लाई किया था वो अपना रिजल्ट कैसे चेक कर सकते हैं, यहीं पे आके ये नीचे आपको दे रहे हैं। यहाँ पे ये देखें सेकंड ठीक हो गया रिजल्ट फ़ेज़ 2। यहाँ जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास
आपका रिजल्ट ओपन होके आ जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ आपने अपना CNAC एंटर करना है, कैप्चा फिल करेंगे, सबमिट करेंगे तो आपका रिजल्ट आपको शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हुई है या रिजेक्ट हुई है। जी, तो मेरी वीडियो यहीं तक थी। अब मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।